हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों, आज का दौर ऐसा हो चुका है, हर दूसरे इंसान को खांसी, जुकाम, बुखार, गले में खराश, गले में दर्द रहना, छाती जाम रहना, ऐसी प्रॉब्लम आती है। लेकिन आज के टाइम में खांसी बुखार आना लोग डर जाते हैं। तो दोस्तों, आपके साथ एक घरेलू उपाय शेयर करूंगा। आपको एक ऐसा काढ़ा बताऊंगा जिससे आपका खांसी बुखार, गले में खराश, ये सभी प्रॉब्लम दूर होगी। तो प्लीज़ दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो ऐसे ही वीडियो आपको मिलती रहे। दोस्तों, आपको क्या करना है, आपको पुदीने के कुछ पत्ते ले लेने हैं और कुछ पत्ते तुलसी के ले लेने हैं और थोड़ी सी आपको काली मिर्च के दाने लेने हैं और उसमें थोड़ा सा अदरक भी मिला लें। इन सभी को आप पानी में डालकर अच्छी तरह से उबाल लें। एक गिलास पानी में इन सभी को डालकर अच्छी तरह से उबालें। जब वो पानी एक गिलास से आधा गिलास रह जाए तब आप उस काढ़े को पी लें। इससे क्या होगा, आपका खांसी, बुखार, जुखाम, गले में खराश, छाती जाम रहना, ये सभी प्रॉब्लम दूर होगी।